अस्सलामुअलैकुम, मैं पीस बी अपॉन यू। यू आर वॉचिंग देवनार डायरीज़ और मैं एक नए वीडियो के साथ आपके सामने फिर हाजिर हूँ, एक नए नायाब चीज़ के साथ। और माशाल्लाह से ये बकरा जो आप देख रहे हैं ये हैंडसम गोट फार्म की जमजम सीरीज़ है। आपको याद होगा पिछले साल माशाल्लाह सेम कलर कॉम्बिनेशन में सेम खड़े सिक्के का कोटा बकरा मैंने आपके सामने लेकर आया था और उसकी बिफ़ोर एंड आफ्टर पलाई रिज़ल्ट बताया था आपको हैंडसम गोट फार्म की। जो बकरे का नाम था जमजम, तो ये बकरे का नाम भी जमजम है और हैंडसम गोट फार्म की ये कलर कॉम्बिनेशन की माशाल्लाह से एक जमजम सीरीज़ है। तो ये बकरा भी अवेलेबल है फॉर सेल। इसकी मैं आपको डिटेल्स बताता हूँ। तो ये हैंडसम गोट फार्म की न्यू सीरीज़ है और माशाल्लाह से आप क्वालिटी देख सकते हैं। खड़े सिक्के का बहुत ही अच्छा कलर कॉम्बिनेशन, आगे इसका सीना वगैरह देख सकते हैं और बहुत ही हेल्थी और तंदुरुस्त बकरा है माशाल्लाह से। ये इसकी डिटेल से अभी ये फ्रेश 2 दांत करने वाला है, अभी 2 दांत किया नहीं है। और इसकी हाइट 36 की इसकी हाइट है और इसका वेट माशाल्लाह 50 केजी प्लस है। तो बहुत ही अच्छे कलर कॉम्बिनेशन में न्यू एंट्री जमजम सीरीज़ हैंडसम गोट फार्म। तो जो भी भाई इंटरेस्टेड है जल्द से जल्द आरिफ भाई को कांटेक्ट कीजिए। आरिफ भाई का नंबर मैंने वीडियो में डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो प्राइसिंग और ट्रांसपोर्टेशन डिटेल्स के लिए आरिफ भाई को कांटेक्ट कीजिए। इसके अलावा और भी अगर आपकी कोई अदन बच्चों में रिक्वायरमेंट है, स्पेशली तोतापारी और कोटा बकरों में, तो आप आरिफ भाई को कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और जो है नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाइए। अंटिल देन पीस, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।